नंबर बोलो 86 भाई का 86 আছে दोस्तों यहाँ पर एक गेम चल रहा होता है और इन दोनों में से जो इस गेम को जीत जाएगा तो उसे मिलेगा मटन। तो दोस्तों क्या लगता है इन दोनों में से कौन जीतेगा? तो दोस्तों इन दोनों में से ये लाल शर्ट का जो लड़का है वह इस गेम को जीतने ही वाला होता है, लेकिन तभी व्हाइट शर्ट वाला लड़का लास्ट में कुछ ऐसा करता है जिसको देखकर आप लोग चौंक जाएंगे। तो दोस्तों उसे देखने से पहले दोस्तों अगर आप लोग भी हमारे चैनल पर पहली बार आए तो दोस्तों प्लीज हमारे वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आप लोग कमेंट कर बताइए हमारा वीडियो आप लोग कहां से देख रहे हैं। तभी व्हाइट शर्ट कलर का लड़का सही नंबर बोलने के कारण लास्ट में यह लड़का इस गेम को जीत जाता है और